Hello everyone, I welcome you all to the English Academy. Today we'll study a lesson in English for students of class 9th. The name of the chapter is Eeswaran the Storyteller. It is from the Moments book and it is written by R.K. Lakshman. R.K. Lakshman was a very famous storyteller and a cartoonist. He belonged to Karnataka. He drew sketches for one of the most famous serial in India, Malgudi Days. He also drew cartoons for some of the leading newspapers of India. Now let us come to the title of this chapter, Eeswaran the Storyteller. So this story is about Eeswaran, a man named Eeswaran, and he is called the storyteller. Now, why does the author call him a storyteller? Actually, storytelling is an art. How well you tell the story, you put in special effects, you do voice modulation, you use your body language in order to make the story realistic so that the listener gets enthralled and captivated in your story. That is the art of storytelling. And the writer over here wants to highlight this quality of Eeswaran, that Eeswaran was so good at telling stories that they appeared to be real. Now with this, let us begin with the story. I'll read the chapter and I'll explain it to you. The story was narrated to Ganesh by a young man, Mahendra by name. He was a junior supervisor in a firm which offered on hire supervisors at various types of construction sites, factories, bridges, dams, and so on. So this story of Eeswaran is being told to a man named Ganesh. So who is telling the story? Ye story kaun suna raha hai? Ye story Mahendra suna raha hai. So this story of Eeswaran is being narrated to Ganesh. Ganesh ko Mahendra ye kahani suna raha hai. Mahendra ek junior supervisor hai. Ek aise company mein, firm means a company, which offers on hire supervisors at various types of construction sites like factories, bridges, dams, etc. So Mahendra ek junior supervisor hai jo ki ek ऐसी कंपनी में काम करता है जो कि अलग अलग कंस्ट्रक्शन कंपनीज को सुपरवाइजर्स किराए पर प्रोवाइड करती हैं और ये जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं ये अलग अलग चीजें बिल्ड करती हैं जैसे कि फैक्ट्रीज ब्रिजेस एंड डैम्स तो महेंद्र क्या करता है ऐसी अलग अलग कंस्ट्रक्शन साइट्स पर जाकर सुपरवाइजर का काम करता है सुपरवाइजर इज अ पर्सन हु चेक्स द वर्क ऑफ ऑल द अदर पीपल जो चेक रखता है बाकी सब वर्कर्स पर महेंद्र's जॉब वॉज टू कीप एन आई ऑन द एक्टिविटीज एट द वर्क साइट सो हियर अगेन द राइटर इज टेलिंग अस कि महेंद्र क्या काम करता था ही वॉज अ सुपरवाइजर ही केप्ट एन आई ऑन द एक्टिविटीज एट द वर्क साइट तो जो साइट थी जहां पर कंस्ट्रक्शन वर्क होता था वहां पर जो भी एक्टिविटीज होती थी जो भी कामकाज चलता था उस सब का ध्यान रखना विजिल रखना ये काम था महेंद्रा का ही हैड टू कीप मूविंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस एवरी नाउ एंड देन एज ऑर्डर्ड बाय हिज हेड ऑफिस फ्रॉम अ कोल माइनिंग एरिया टू अ रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट फ्रॉम देयर आफ्टर अ फ्यू मंथ्स टू अ केमिकल प्लांट व्हिच वाज कमिंग अप समवेयर So here you can see the different types of places where Mahendra used to work. जैसे जैसे उसके head office यानी कि उसकी जो company थी जिसमें वो काम करता था वो उसे order दे देती थी कि अब हमारा contract है कि तुमने फलानी जगह पर supervisor का काम करना है अब railway bridge की construction हो रही है उस side पर तुम supervisor का काम करोगे तो Mahendra वहां चला जाता था उसके बाद order आ जाते थे कि अब एक chemical plant की construction हो रही है तुम्हें वहां पर supervising करनी है तो महेंद्र वहां चला जाता था तो उसका काम कैसा था कुछ महीनों वो एक जगह पर रहता था अगली बार वो कहीं और चला जाता था तो जैसे जैसे उसे ऑर्डर मिलते जाते थे वो अपनी जगह बदलता रहता था लेट अस रीड फर्दर
He was a bachelor. Bachelor is a person who is unmarried. So, Mahendra ki shaadi nahi hui thi. His needs were simple and he was able to adjust himself to all kinds of odd conditions. Whether it was an ill-equipped circuit house or a makeshift canvas tent in the middle of a stone quarry. But one asset he had was his cook, Eeswaran. What is a quarry? Quarry is a mine. Ek koile ki khudan, jahan se koila nikala jata hai. So here, the writer tells us that as Mahendra was unmarried, his needs were very simple. Wo ek bahut hi simple life jeeta tha, bahut hi thodi si zaroorte thi uski, isliye wo kisi bhi tarah ki odd conditions mein theek se reh paata tha. Odd conditions means, supposedly उसे किसी circuit house में रहना है जहां पर सारी सुविधाएं available नहीं है. एक ill-equipped circuit house means, a circuit house which does not have all the required amenities and facilities to live life. But still he would adjust there because he was a bachelor, he didn't have a family, he didn't have children and so he could adapt to those living conditions. ऐसे ही कभी उसे एक टेंट में रहना पड़ता था, एक मेकशिफ्ट टेंट यानी कि एक टेम्पररी टेंट में, जो कि एक माइन के पास लगाया जाता था. अलग अलग तरह की लिविंग कंडीशंस में भी महेंद्र आराम से रह पाता था बिकॉज ही वॉज अ बैचलर, ही डिडंट हैव अ फैमिली. एंड देन द राइटर सेज ही हैड वन एसेट, ही हैड वन थिंग दैट वॉज अ स्ट्रेंथ दैट वॉज बेनिफिशियल टू हिम. एंड वॉट वॉज दैट? That was his cook, Eeswaran. So, Eeswaran, the main character of our story, was Mahendra's cook. And wherever Mahendra went, Eeswaran went along with him. And the writer says that Eeswaran was a beneficial thing, was an advantage to Mahendra. The cook was quite attached to Mahendra and followed him uncomplainingly wherever he was posted. Now, Eeswaran Mahendra ke saath bahut attached tha aur jahan jahan Mahendra ki posting hoti thi, jis bhi conditions mein Mahendra rehta tha, Eeswaran bhi khushi khushi uske saath chala jata tha, use koi shikayat nahi thi because wo Mahendra ke saath attached tha, use Mahendra pasand tha. He cooked for Mahendra, washed his clothes and chatted away with his master at night. Now, what all Eeswaran did? He cooked food for Mahendra, he washed Mahendra's clothes and at night he would chat with him. They both would talk with each other. He could weave out endless stories and anecdotes on various subjects. What is an anecdote? A short, amusing or interesting story about a real incident or person. Ek choti si dilchasp si kahani jo ki ek real incident par based hai. Use kehte hain anecdote. तो ईश्वरन में ये क्वालिटी थी कि वो बहुत सारी कहानियां बना सकता था और वो महेंद्र को अपनी इन कहानियों के द्वारा एंटरटेन करता था. ईश्वरन आल्सो हैड एन अमेजिंग कैपेसिटी टू प्रोड्यूस वेजिटेबल्स एंड कुकिंग इंग्रेडिएंट्स सीमिंगली आउट ऑफ नोवेयर इन द मिडल ऑफ अ डेजर्ट लैंडस्केप विद नो शॉप्स विजिबल फॉर माइल्स अराउंड. Desolate means uninhabited or empty. Now, Mahendra tells to Ganesha that Eeswaran had an amazing capacity to produce vegetables and cooking ingredients out of nowhere in the middle of a desolate landscape with no shops around. So, he says ki meri posting aisi aisi jagahon par hoti thi jahan par na to koi shops thi, na koi log rehte the aur wahan par खाने की चीजें, सब्जियां और सब्जी में डलने वाले इंग्रेडिएंट्स कुछ भी नहीं मिलते थे. लेकिन पता नहीं ईश्वरन कहां से ये सब चीजें इकट्ठी कर लाता था और फटाफट से खाना बना देता था. He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at the zinc sheet shelter at the new workplace. Zinc sheet shelter means a temporary house. जैसे कि हमने पहले पढ़ा, कभी महेंद्रा किसी टेंट में रहता था, कभी भी किसी भी तरह की जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पर टेम्पररी रेजिडेंसेस बनाई जाती हैं स्टाफ के लिए, उन सब में भी महेंद्र आराम से रह लेता था. तो ऐसे ही महेंद्र
गणेशा को बताता है कि जैसे ही हम किसी नई जगह पर रहने जाते थे, एक घंटे के अंदर अंदर ईश्वरन सारा सामान इकट्ठा कर लेता था। कॉन्जर अप मीन्स टू गैदर और क्रिएट विद मैजिक। ऐसे लगता था कि पता नहीं उसने कुछ जादू किया, एक छड़ी घुमाई जो कि सारा सामान उसने अरेंज कर लिया और फटाफट से खाना बना दिया। तो ये ईश्वरन की एक क्वालिटी थी कि वो फटाफट से सारी चीजें इकट्ठी करके खाना बना देता था। Mahendra would be up early in the morning and leave for work after breakfast, carrying some prepared food with him. Meanwhile, Iswaran would tidy up the shed, wash the clothes and have a leisurely bath, pouring several buckets of water over his head, muttering a prayer all the while. Muttering means speaking in a low voice. जैसे कई लोग नहाते वक्त मुंह में मंत्र जाप करते हैं, ऐसे ही ईश्वरन भी आराम से खूब सारी बाल्टियां भर के नहाता था और मुंह में एक मंत्र जाप करता था। तो महेंद्र गणेशा को बताता है कि मैं तो सुबह सुबह उठ के नाश्ता करके अपना लंच बॉक्स लेकर काम पर चला जाता था और पीछे से ईश्वरन शेड को, यानी कि हमारी जो टेम्पररी रेजिडेंस है, उसे साफ करता था, मेरे कपड़े धोता था और आराम से नहाता था। It would be lunchtime by then. After eating, he would read for a while before dozing off. Dozing off means falling asleep. तो ईश्वरन क्या करता था, जैसे ही वो नहाता था तब तक लंच टाइम हो जाता था, फिर वो अपना लंच खाता था, थोड़ी सी कहानियां पढ़ता था और फिर सो जाता था। तो एक बड़ी रिलैक्स लाइफ जीता था ईश्वरन। The book was usually some popular Tamil thriller running into hundreds of pages. Its imaginative description and narrative flourishes would hold Iswaran in thrall. Narrative flourishes means detailed descriptions. बहुत ही डिटेल में किसी भी चीज को डिस्क्राइब करना। In thrall means the state of being in someone's power. जैसे हम कहते हैं to be captivated by someone. Iswaran जो कहानी पढ़ता था वो तमिल थ्रिलर कहानियां हुआ करती थी और वो बहुत ही मोटी मोटी किताबें थी, ऐसा था कि हंड्रेड्स ऑफ पेजेस में लिखी गई थी और उनमें बहुत ही डिटेल में डिस्क्राइब किया जाता था हर चीज को, और वो पढ़ के ईश्वरन इतना कैप्टिवेट हो जाता था, इतना अट्रैक्टेड हो जाता था उन स्टोरीज की तरफ कि वो उनमें गुम हो जाता था और वो आगे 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 पढ़ता रहता था, क्योंकि उसकी क्यूरियोसिटी इंक्रीज हो जाती थी। वो ये जानना चाहता था कि आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, इसलिए वो स्टोरी को आगे आगे पढ़ता रहता था। So let us read further. His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. Mahendra ये कहता है कि जब Mahendra को ईश्वरन कोई कहानी सुनाता था और वो उसे describe करता था तो उसके descriptions में भी ये Tamil stories की influence होती थी। तो जैसे वो इतनी description वाली कहानियां पढ़ता था तो वैसे ही वो कहानियां सुनाता भी था। When he was narrating, even the smallest of incidents, he would try to work in suspense and a surprise ending into the account. Then Mahendra says कि छोटी से छोटी बात को भी ईश्वरन इतने स्टाइल से सुनाता था, एकदम सस्पेंस क्रिएट करता था और एंड में एक सरप्राइज देता था कि उसकी वो कहानी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती थी। Then he says, for example, instead of saying that he had come across an uprooted tree on the highway, तो ये सिंपल सी बात है कि वो बोल दे कि मैं हाईवे पे जा रहा था और मैंने देखा कि एक पेड़ टूट के गिरा हुआ है, लेकिन वो ऐसे नहीं बोलता था। वो क्या करता था, he would say with eyebrows suitably arched and hands held out in a dramatic gesture, the road was deserted and I was all alone. Arched up means curved up, ऊपर की तरह से curve कर लेना eyebrows को। Deserted means empty, एकदम खाली। तो ये simple सी बात को ईश्वरन ऐसे नहीं बोलता था कि मैं highway पे जा रहा था और एक पेड़ टूटकर गिरा हुआ था। वो कहता था अपनी eyebrows से ऊपर की तरफ उठा के, अपनी voice को modulate करके, अपने हाथ बाहर की तरफ निकाल के, ऐसे जैसे कि वो कोई drama, कोई enactment कर रहा है। और फिर वो कहता था The road was deserted and I was all alone. फिर वो आगे क्या कहता था? Suddenly,
I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road. I was half inclined to turn and go back. But as I came closer, I saw that it was a fallen tree with its dry branches spread out. तो ऐसे स्टाइल में ईश्वरन स्टोरी सुनाता था. Now enormous means huge. तो फर्दर क्या कहता था कि मैंने क्या देखा, एक बहुत ही बड़ा सा बीस्ट रोड पर बैठा हुआ है. तो वो क्या कह रहा है, ये जो पेड़ है मुझे ऐसे लगता था कि एक बहुत ही बड़ा सा जानवर बैठा हुआ है और मैं सोच रहा था कि मुझे वापस मुड़ जाना चाहिए. लेकिन जब मैं धीरे धीरे उसकी तरफ पहुंचा तो मैंने क्या देखा कि एक पेड़ गिरा हुआ है और उसकी ब्रांचेस फैली हुई हैं. तो ऐसे स्टाइल से ईश्वरन ने ये बात सुनाई और यही इंटरेस्टिंग है, यही चीज कैप्टिवेटिंग है, यही एक आर्ट है स्टोरी टेलिंग का. Mahendra would stretch himself back in his canvas chair and listen to Iswaran's tales uncritically. Uncritically means without judging them. इतने अच्छे से ईश्वरन स्टोरी सुनाता था कि महेंद्र उन्हें सच समझता था और बिना कुछ कहे, बिना कुछ कमेंट किए, बिना उसे जज किए उसकी कहानी पर विश्वास करता था. The place I come from is famous for timber, Iswaran would begin. फिर ईश्वरन ने एक और स्टोरी सुनाई महिंद्रा को. उसने उसे कहा कि मैं जिस जगह को बिलोंग करता हूँ वहां पे बहुत सारी वुड होती है. वुड को जब आप फिनिश कर देते हैं, उसे कमर्शियल पर्पसेस के लिए यूज करने के लिए, तब उसे टिम्बर कहा जाता है. There is a richly wooded forest all around. Then he said that where I live, around that place there is a big huge forest full of woods. The logs are hauled onto the lorries by elephants. Hauled means transported. तो जितने भी wood है, जितने भी timber के logs हैं, pieces हैं, उन्हें elephants उठा उठा कर lorries में भरते हैं. They are huge, well-fed beasts. Beasts means an animal. Then further he says कि वहाँ पे जो elephants होते हैं बहुत ही बड़े बड़े होते हैं और वो बहुत सारा खाना खाते हैं. When they turn wild, even the most experienced mahout is not able to control them. Mahout is a person who controls or tames the elephant. And further, Iswaran says कि जब ये हाथी, बड़े बड़े huge हाथी पागल हो जाते हैं तो जो mahout है वो भी उन्हें काबू में नहीं कर पाता, तो वो out of control हो जाते हैं. After this prologue, Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. Prologue is an introductory session before a speech. तो पहले ईश्वरन अपनी स्टोरी को इंट्रोड्यूस ऐसे करता था, ये बताता था कि ये स्टोरी मेरे गांव की है, मेरे गांव के आसपास बहुत बड़ा जंगल है जिसमें बहुत घने घने पेड़ लगे हुए हैं और ये पेड़ों को हाथी उठा उठा कर लॉरीज में डालते हैं. हाथी बहुत बड़े बड़े होते हैं और अगर वो पागल हो जाएं, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएं, तो महूत भी उन्हें कंट्रोल नहीं कर पाता. देन महेंद्र सेज दैट इस इंट्रोडक्शन के बाद वो एक बहुत ही डिटेल्ड कहानी सुनाता था एलिफेंट के बारे में और हमें भी ये कहानी सुनने को मिलेगी. वन डे अ टस्कर एस्केप फ्रॉम द टिम्बर यार्ड एंड बिगैन टू रोम अबाउट स्टैम्पिंग ऑन बुशेस टियरिंग अप वाइल्ड क्रीपर्स एंड ब्रेकिंग ब्रांचेस एट विल. You know, sir, how an elephant behaves when it goes mad? Tusker means an elephant. Now here, Iswaran has started the story. वो कहता है कि एक बार ये जो timber yard है यहाँ से ये हाथी भाग गया और वो पूरे गांव में, पूरे शहर में इधर उधर भाग रहा था, घूम रहा था और जब वो चल रहा था तो क्या हो रहा था, वो कभी अपना पैर bushes पे, झाड़ियों पे रखता था, कभी जो बड़े बड़े क्रीपर्स के पौधे होते थे उन्हें फाड़ देता था, ब्रांचेस तोड़ रहा था. और फिर वो कहता है कि क्या आपको पता है कि एक हाथी जब पागल हो जाता है तो वो कैसे बिहेव करता है. ईश्वरन वुड गेट सो कॉट अप इन द एक्साइटमेंट ऑफ हिज ओन स्टोरी दैट ही वुड गेट अप फ्रॉम द फ्लोर एंड जंप अबाउट स्टैम्पिंग हिज फीट इन एम्यूलेशन ऑफ द मैड एलिफेंट. नाउ इन एम्यूलेशन मीन्स in an effort to match or surpass a person or achievement, typically by imitation.
जब आप किसी की कॉपी करते हैं और इतने अच्छे से उसकी कॉपी करने की कोशिश करते हैं कि आप चाहते हैं कि आप उससे भी अच्छा परफॉर्म करें, उससे भी बेटर परफॉर्म करें, दैट इज कॉल्ड एम्यूलेशन। तो ईश्वरन उस पागल हाथी की नकल उतारता था, वो भी खड़ा हो जाता था, इधर उधर अपने पैर मारता था, पटकता था, ये दिखाने के लिए कि वो जो मैड एलिफेंट है, पागल हाथी है, वो ऐसे करता था। The elephant reached the outskirts of our town. फिर वो फर्दर अपनी स्टोरी सुनाता है, वो कहता है The elephant reached the outskirts of our town, breaking the fences down like matchsticks. He would continue. फर्दर वो कहता है कि जो हाथी है ये हमारे शहर के बाहर के एरिया में पहुंच जाता था, outskirts means the outer boundary. फिर वो सारे फेंसेस भी तोड़ देता था, जितने भी जंगले लगे हुए थे वो भी तोड़ देता था, और ऐसा लगता था कि वो कोई माचिस की तीलियां तोड़ रहा है। तो जो बड़े बड़े फेंसेस हैं वो भी इस एलिफेंट के लिए छोटी सी माचिस की तीलियों के बराबर थे, क्योंकि एलिफेंट बहुत ह्यूज था। इट केम इन टू द मेन रोड एंड स्मैश्ड ऑल द स्टॉल्स सेलिंग फ्रूट्स, मड पॉट्स एंड क्लोथ्स। So, ईश्वरन सेज के फिर फाइनली ये जो एलिफेंट है ये शहर की मेन रोड पे पहुंच गया। जितने भी स्टॉल्स लगे हुए थे, जो फ्रूट्स बेच रहे थे, मिट्टी के पौधे बेच रहे थे, कपड़े बेच रहे थे, उन सबको इस एलिफेंट ने तोड़ दिया। तो इसने बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन की। पीपल रैन हेल्टर स्केल्टर इन पैनिक। पैनिक मीन्स सडन अनकंट्रोलेबल फियर, ऑफ्टन कॉजिंग वाइल्डली अनथिंकेबल बिहेवियर। जब एकदम से आप डर जाते हैं और आप बिना सोचे समझे इधर उधर भागने लग जाते हैं, उसे कहते हैं टू रन हेल्टर स्केल्टर इन पैनिक, डर के घबरा के इधर उधर भागना। तो जब लोगों ने देखा कि पागल हाथी आ गया है और सब कुछ तोड़ फोड़ रहा है, तो वो घबरा गए और इधर उधर भागने लग गए। द एलिफेंट नाउ एंटर्ड अ स्कूल ग्राउंड वेयर चिल्ड्रन वर प्लेइंग ब्रेकिंग थ्रू द ब्रिक वॉल। ओ माई गॉड, दिस इज क्वाइट स्केरी। ये जो पागल हाथी है ये एक स्कूल में घुस गया, उसने स्कूल की जो ब्रिक की वॉल थी उसे तोड़ा और ग्राउंड में बच्चे खेल रहे थे उनकी तरफ अटैक करते हुए ये पागल हाथी भागता हुआ जा रहा था। ऑल द बॉयज रैन इन टू द क्लासरूम्स एंड शट द डोर्स टाइट। सब बच्चे अपनी क्लासरूम्स की तरफ भाग गए। द बीस्ट ग्रंटेड एंड वंडर्ड अबाउट, पुलिंग आउट द फुटबॉल गोल पोस्ट, टेयरिंग डाउन द वॉलीबॉल नेट, kicking and flattening the drum kept for water and uprooting the shrubs. Now this is the destruction that the elephant caused in the school. What all did the elephant do? It grunted. Grunted is to make a loud sound. And then it roamed around in the ground of the school. It pulled down the football goal post. Football ke goal pe jo net laga hota hai, use usne tod diya. वॉलीबॉल का जो नेट था उसे भी तोड़ दिया, पानी पीने के लिए एक ड्रम रखा हुआ था उसे भी तोड़ दिया, और सारे पेड़ पौधों को भी उखाड़ दिया। Meanwhile, all the teachers had climbed up to the terrace of the school building. From there, they helplessly watched the depredations of the elephant. Depredations means the attacks which are made to destroy something. स्कूल के सारे टीचर्स भी टेरेस पर चढ़ गए, क्योंकि सब लोग डरे हुए थे एलिफेंट उन्हें नुकसान पहुंचा सकता था, और वहां से सब लोग हेल्पलेसली देख रहे थे कि कैसे एलिफेंट सारे स्कूल की प्रॉपर्टी को तहस नहस कर रहा है। देयर वाज नॉट अ सोल बिलो ऑन द ग्राउंड, द स्ट्रीट्स वर एम्प्टी एज इफ द इनहैबिटेंट्स ऑफ द एंटायर टाउन हैड सडनली डिसअपीयर्ड। फर्दर ईश्वरन कहता है कि सारा शहर खाली था, गली में कोई भी नहीं था, ऐसे लग रहा था कि सब लोग अचानक से गायब हो गए हैं। एक्चुअली सब लोग एलिफेंट से डर कर छुप गए थे। आई वॉज स्टडिंग इन द जूनियर क्लास एट दैट टाइम एंड वॉज वॉचिंग द होल ड्रामा फ्रॉम द रूफ टॉप। ईश्वरन सेज के जब ये इंसिडेंट हुआ तब मैं एक जूनियर क्लास में था। जूनियर क्लास मीन्स फ्रॉम क्लास 1 to class 5, और वो रूफ टॉप यानी कि स्कूल की छत पे खड़ा होकर ये सारा ड्रामा देख रहा था कि ये जो एलिफेंट है ये क्या क्या कुछ कर रहा है। I don't know what came over me suddenly. I grabbed a cane from the hands of one of the teachers and ran down the stairs and into the open. Then Ishwaran says ke pata nahi mere ko ekdam se kya hua, maine class ke teacher se ek
केन की जो स्टिक थी वो पकड़ी और नीचे उतरकर ओपन ग्राउंड में चला गया, यानी कि एलिफेंट के पास चला गया. एंड देन व्हाट डिड ईश्वरन डू? द एलिफेंट ग्रंटेड एंड मिनेसिंगली स्वंग अ ब्रांच ऑफ अ ट्री विच इट हेल्ड इन इट्स ट्रंक. ग्रंटेड अगेन मीन्स टू मेक अ लाउड साउंड एंड मिनेसिंगली मीन्स इन ऑर्डर टू हार्म समवन. Now what this elephant did, when the elephant saw Ishwaran approaching it, it made a loud sound and it lifted a branch of a tree and held it up in its trunk. So aisa lag raha tha ki wo elephant Ishwaran ko attack karne wala hai. It stamped its feet, kicking up a lot of mud and dust. It looked frightening, but I moved slowly towards it, stick in hand. People were watching the scene, hypnotized from nearby housetops. Hypnotized means to influence, control or direct completely as by personal charm, words or domination. So, इस elephant ने जोर से अपने पैर को नीचे जमीन पर मारा. ऐसे लग रहा था कि वो attack करने के लिए तैयार है. और ईश्वरन कहता है कि वो बहुत ही डरावना और खतरनाक लग रहा था. लेकिन फिर भी वो धीरे धीरे एलिफेंट की तरफ बढ़ता गया और वो स्टिक उसके हाथ में थी. और वो कहता है कि सब लोग इस सीन को ऐसे देख रहे थे जैसे कि वो हिप्नोटाइज्ड हैं. मींस कोई भी हिल नहीं रहा था, सब लोग एक टक देख रहे थे और वो ये सोच रहे थे कि पता नहीं आगे क्या होगा. एंड ही सेज फ्रॉम नियर बाय हाउस टॉप्स. तो स्कूल की बिल्डिंग पर तो सारे स्टूडेंट्स और स्टाफ खड़े ही थे, आसपास जो घर थे उनके ऊपर भी सब लोग आकर खड़े हो गए थे और वो ये देख रहे थे कि अब आगे क्या होगा. The elephant looked at me red-eyed, ready to rush towards me. It lifted its trunk and trumpeted loudly. Now Ishwaran says the elephant had red eyes. The elephant was very angry. And the elephant looked at Ishwaran. And Ishwaran says the elephant was ready to attack him. Further he says that the elephant lifted its trunk. So elephant ne apni sund upar ki wo ped ka jo log hai use Ishwaran par girne ke liye tayyar tha aur usne badi si awaz nikali. Trumpet is the sound made by the elephant. At that moment I moved forward and mustering all my force whacked its third toenail on the quick. Mustering means putting together, gathering. Whacked means to hit noisily. Ishwaran says that I attacked the elephant. मैंने अपनी सारी हिम्मत, सारी स्ट्रेंथ जुटाई और जोर से उस हाथी के तीसरे टोनेल पे, उसके पैर के तीसरे नेल पर जोर से हिट किया. The beast looked stunned for a moment. Stunned means जब आप घबरा जाते हैं, एकदम से अचानक से कोई अनएक्सपेक्टेड चीज हो जाती है. तो ऐसे ही एलिफेंट भी एकदम से हैरान हो गया. देन इट शिवर्ड फ्रॉम हेड टू फुट एंड कोलैप्स्ड. तो ईश्वरन ने ये जो एलिफेंट के नेल पर जोर से मारा था उसका क्या रिएक्शन हुआ? एकदम से तो हाथी हैरान रह गया और फिर वो कांपा और फिर नीचे गिर गया. एट दिस पॉइंट ईश्वरन वुड लीव द स्टोरी अनफिनिश्ड एंड गेट अप मम्बलिंग, I will be back after lighting the gas and warming up the dinner. So Mahindra says that Ishwaran would tell this much of the story. He would create a lot of interest and then he would tell Mahindra that okay, now I'll go and I'll warm up the dinner. The dinner is getting late. Mahindra, who had been listening with rapt attention, would be left hanging. Rapt attention means completely fascinated or absorbed by what one is seeing or hearing. Now, Mahindra says कि मैं तो उसकी कहानी में पूरा खो जाता था. मैं ये जानना चाहता था कि आगे क्या होगा, लेकिन वो मुझे ऐसे बीच में ही कहानी आधी अधूरी सुनाकर चला जाता था. When he returned, Ishwaran would not pick up the thread of the story right away. Now, what do we mean by pick up the thread? He would not restart the story from where he left in order to arouse curiosity. Now, Ishwaran was very smart. वो नहीं चाहता था कि वो सारी की सारी स्टोरी एक ही बार में महेंद्र को सुना दे. वो ये चाहता था कि महेंद्र खुद ही क्यूरियस हो और ये जानना चाहे कि आगे क्या हुआ. इसलिए जब वो खाना लेकर भी आता था वो खुद ही स्टोरी आगे कंटिन्यू नहीं करता था.
Mahendra would have to remind him that the conclusion was pending. Mahendra Iswaran ko yaad dilata tha ki abhi tumhari story beech mein hi rehti hai, tumne mujhe final ending nahi sunai. Well, a veterinary doctor was summoned to revive the animal. Iswaran would shrug casually. Summoned means called, revive means to bring back to consciousness. Shrug means to raise one's shoulders slightly and momentarily to express doubt, ignorance or indifference. Apne shoulders ko aise upar ki taraf raise karna, aise show karne ke liye ki bahut hi mamooli si baat hai. To jab Mahendra Iswaran ko yaad dilata tha ki story ki ending abhi baki hai, bas kuch bhi nahi, finally ek janwaron ke doctor ko bulaya jata tha jo ki us haathi ko wapas hosh mein lata tha. तो ईश्वरन जैसे उस एलिफेंट पे अटैक करता था, उससे क्या होता था, वो एलिफेंट बेहोश हो जाता था. टू डेज लेटर इट वॉज लेड अवे बाय इट्स महूत टू द जंगल. वेल, हाउ डिड यू मैनेज टू डू इट ईश्वरन, हाउ डिड यू ब्रिंग डाउन द बीस्ट. देन फर्दर ईश्वरन महेंद्र को कहता है कि दो दिन बाद उस हाथी का महूत आता था और उसे जंगल वापिस ले जाता था. नाउ महेंद्र वॉज वेरी क्यूरियस और उसने ईश्वरन से पूछा कि तुम ऐसा कैसे करते थे, तुम इतने बड़े जानवर को नीचे कैसे गिराते थे. इट हैज समथिंग टू डू विद अ जापानीज आर्ट आई थिंक सर, कराटे और जुजुत्सु इट इज कॉल्ड. आई हैड रेड अबाउट इट समवेयर. इट टेम्पररीली पैरालाइजेस द नर्वस सिस्टम. यू सी, ईश्वरन सेज दैट इट इज समथिंग टू डू विद अ जापानीज मार्शल आर्ट. जापानीज मार्शल आर्ट्स कौन से है, कराटे या फिर जुजुत्सु. ये है जुजुत्सु और ये है कराटे. तो ईश्वरन महेंद्र को कहता है कि जापानीज मार्शल आर्ट्स में सिखाया जाता है कि कैसे आप कुछ देर के लिए किसी को बेहोश कर सकते हैं और उसे इन आर्ट्स के बारे में पता होगा, तभी उसने ये प्रैक्टिस किया उस एलिफेंट को बेहोश करने के लिए. वो कहता है कि उससे क्या होता है, आपका जो नर्वस सिस्टम है वो थोड़ी देर के लिए पैरालाइज हो जाता है, जिसकी वजह से एक इंसान या जानवर बेहोश हो जाता है. Not a day passed without Iswaran recounting some story packed with adventure, horror and suspense. Mahendra says that every day Iswaran would tell him one or the other story. Chahe to wo koi adventure story hoti thi ya fir koi daravni ya fir koi suspense se bhari story. Whether the story was credible or not, Mahendra enjoyed listening to it because of the inimitable way in which it was told. Inimitable means unique way. महेंद्र कहता है कि चाहे वो स्टोरी रियलिस्टिक थी या नहीं, कभी कभी तो ऐसे लगता था कि वो कुकअप कर रहा है, कोई गप सुना रहा है, लेकिन जिस तरीके से ईश्वरन स्टोरी सुनाता था वो इतना इंटरेस्टिंग था कि महेंद्र चुपचाप स्टोरी सुनता था क्योंकि उसे वो बहुत दिलचस्प लगती थी. ईश्वरन सीम टू मोर देन मेक अप फॉर द एब्सेंस ऑफ अ टीवी इन महेंद्रस लिविंग क्वार्टर्स. महेंद्र जहां पर भी रहता था वहां पे टीवी की फैसिलिटी नहीं थी और वो कहता है कि ईश्वरन की कहानियां उसे बहुत ज्यादा एंटरटेन करती थी और टीवी की कमी को पूरा करती थी. वन मॉर्निंग व्हेन महेंद्र वाज हैविंग ब्रेकफास्ट, ईश्वरन आस्क्ड, कैन आई मेक समथिंग स्पेशल फॉर डिनर टुनाइट सर, आफ्टर ऑल टुडे इज एन ऑस्पिशियस डे, अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन वी प्रिपेयर वेरियस डेलिकेसीज टू फीड द स्पिरिट्स ऑफ आवर एंसेस्टर्स टुडे सर. ऑस्पिशियस मीन्स अ गुड डे, a day when some good omen has to happen. Now, एक दिन ईश्वरन ने महेंद्र से पूछा कि क्या आज मैं डिनर के लिए कुछ स्पेशल बना लूं, क्योंकि आज वो दिन है जब हम अपने एंसेस्टर्स के लिए, अपने बड़ों के लिए खाना बनाते हैं उन्हें खुश करने के लिए. That night, Mahendra enjoyed the most delicious dinner and complimented Iswaran on his culinary skills. Culinary means related to cooking. महेंद्र ने ईश्वरन को कहा कि तुम बहुत टेस्टी खाना बनाते हो. He seemed very pleased but unexpectedly launched into the most garish account involving the supernatural. Garish means something which is too colorful and fancy that it is disliked. बहुत ही ज्यादा डिटेल में किसी चीज को डिस्कस करना. जैसे ही महेंद्र ने ईश्वरन की कुकिंग की तारीफ की, ईश्वरन बहुत खुश हो गया और महेंद्र ने नहीं एक्सपेक्ट किया था कि ईश्वरन उसे एक बहुत ही डिटेल्ड भूतों की कहानी सुनाएगा. सुपरनैचुरल मींस रिलेटिंग टू घोस्ट एंड स्पिरिट्स. तो ईश्वरन उसे एक बहुत ही डरावनी कहानी सुनाने लग गया जो कि महेंद्र को पसंद नहीं थी. यू नो सर,
This entire factory area we are occupying was once a burial ground, he started. ईश्वरन ने महेंद्र को कहा कि आपको पता है ये जो फैक्ट्री का एरिया है जहां पर हम रह रहे हैं पहले ये एक ब्यूरियल ग्राउंड हुआ करता था यहाँ पर डेड बॉडीज को दफनाया जाता था महेंद्र वॉज जर्क्ड आउट ऑफ द प्लेजेंट रेवरी ही हैड ड्रिफ्टेड इनटू आफ्टर द सैटिस्फाइंग मील रेवरी मीन्स अ स्टेट ऑफ बीइंग प्लेजेंटली लॉस्ट इन वन्स थॉट अ डे ड्रीम जब महेंद्र ने इतना टेस्टी खाना खाया था तो वो बड़े आराम से रिलैक्स कर रहा था और ईश्वरन की ये बात सुन के उसे इतना बड़ा झटका लगा वो एकदम से हिल गया I knew on the first day itself when I saw a human skull lying on the path. Even now, I come across a number of skulls and bones, Iswaran continued. Iswaran ne kaha ki mujhe to pehle hi din pata chal gaya tha jab hum yahan par rehne aaye the. Jab main sabjiyan lekar aa raha tha to maine ek khopdi padi hui dekhi thi. Abhi bhi jab bhi main idhar udhar ghoomta hu to main bahut sari khopdiyan aur haddiyan dekhta hu. ईश्वरन तो बड़े आराम से सुना रहा है लेकिन महेंद्र को डर लग रहा है ही वेंट ऑन टू नरेट हाउ ही समटाइम्स सॉ घोस्ट्स एट नाइट फर्दर ईश्वरन कहता है कि बहुत बार रात को मैं भूत देखता हूँ आई एम नॉट इजिली फ्राइटेंड बाय दीज थिंग्स सर आई एम अ ब्रेव फेलो बट वन हॉरिबल घोस्ट ऑफ अ वुमन विच अपीयर्स ऑफ एंड ऑन एट मिडनाइट ड्यूरिंग द फुल मून इट इज एन अगली क्रीचर विद मैटेड हेयर एंड अ श्रिवल्ड फेस Like a skeleton holding a fetus in its arms. Shriveled means wrinkled and shrunken. Ekdam ikattha hua murjhaya sa. Fetus means an unborn baby. So Ishwaran kehta hai ki waise to main bahut bahadur hoon. Main bhooton se nahi darta. Lekin ek bahut hi ganda sa ghost hai. Ek bahut hi ganda sa bhoot hai ek aurat ka. Jo ki har full moon wali raat ko midnight par nikalta hai. बहुत ही गंदी अगली सी भूत है वो जिसके बाल भी ऐसे गंदे से हैं और उसका मुंह कैसा है इकट्ठा सा मुरझाया सा हुआ हुआ है और ऐसे लगता है कि उसने हाथ में एक अनबॉर्न बेबी को पकड़ा हुआ है अब यहाँ इमेज में तो आप देख रहे हैं कि इसने हाथ में हैलोवीन वाला भूत पकड़ा है पर वो जो भूत है जिसे ईश्वरन देखता है उसने हाथ में एक छोटा सा अनबॉर्न बेबी पकड़ा होता है Mahendra shivered at the description and interrupted rather sharply. You are crazy, Iswaran. There are no such things as ghosts or spirits. It is all a figment of your imagination. Get your digestive system examined and maybe your head as well. You are talking nonsense. Figment means production. Mahendra ekdam se dar gaya, ghabra gaya aur usne zor se Iswaran ko daanta. उसने कहा कि तुम पागल हो भूत जैसी कोई चीज नहीं होती ये तुम्हारे दिमाग की इमेजिनेशन है ऐसा करो अपना डाइजेस्टिव सिस्टम चेकअप करवाओ डाइजेस्टिव सिस्टम चेकअप कराने की बात उसने क्यों कही क्योंकि जब किसी को कॉन्स्टिपेशन होती है ना तो उसे ऐसे भूतों के और डरावने सपने आते हैं तो उसने कहा कि जाओ जाकर अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का और अपने दिमाग का भी चेकअप करा के आओ He left the room and retired for the night, expecting Iswaran to sulk for a couple of days. Sulk means be silent, morose and bad-tempered out of annoyance or disappointment. Mahendra ne socha tha ki usne Iswaran ko daanta hai aur kuch din tak Iswaran chup rahega aur kuch nahi bolega. But the next morning, he was surprised to find the cook as cheerful and talkative as ever. लेकिन महेंद्र की डांट का कोई असर नहीं पड़ा अगली सुबह भी ईश्वरन वैसे ही था चेयरफुल था और बातें कर रहा था फ्रॉम दैट डे ऑन महेंद्र फॉर हिज ब्रेव टॉक वेंट टू बेड विद अ सर्टेन अनईज उस दिन के बाद से जब भी महेंद्र रात को सोने जाता था वो डरता था एवरी नाइट ही पियर्ड इनटू द डार्कनेस आउटसाइड थ्रू द विंडो नेक्स्ट टू हिज बेड trying to make sure that there was no movement of dark shapes in the vicinity. Vicinity means the nearby area, aspas ka area. Dark shapes refers to the shapes of ghosts. To har raat ko Mahendra khidki se bahar jhaankta tha, ye dekhne ke liye ki bahar bhoot to nahi hai. But he could only see a sea of darkness with the twinkling lights of the factory miles away. उसे बाहर कुछ नहीं दिखता था अंधेरा होता था और दूर फैक्ट्री की लाइटें दिखती थी He had always liked to admire the milk white landscape on full moon nights.
But after hearing Iswaran's story of the female ghost, he avoided looking out of his window altogether when the moon was full. वैसे तो महेंद्र को फुल मून की जो चांदनी है, जब मून पूरा होता है, फुल होता है, पूर्णमांशी होती है, वो बहुत अच्छी लगती थी. लेकिन जब से उसने ईश्वरन की कहानी सुनी थी कि फुल मून वाली रात को एक लेडी का भूत आता है जो कि बहुत ही डरावना होता है, वो खिड़की से बाहर ही नहीं देखता था फुल मून वाली रात को. वन नाइट महेंद्र वॉज वोकन अप फ्रॉम हिज स्लीप बाय अ लो मून क्लोज टू हिज विंडो. मून इज द साउंड ऑफ समवन क्राइंग. एक रात को जब महेंद्र सो रहा था, उसकी नींद खुल गई क्योंकि उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई थी. एट फर्स्ट ही पुट इट डाउन टू अ कैट प्राउलिंग अराउंड फॉर माइस. प्राउलिंग मींस सर्चिंग. पहले तो महेंद्र ने सोचा कि ये किसी बिल्ली की आवाज है जो कि चूहे ढूंढ रही है. बट द साउंड वॉज टू गटरल फॉर अ कैट. गटरल मींस इट वॉज टू हार्श. ऐसे लग रहा था कोई गले से बहुत ही हार्श और हैवी आवाज निकाल रहा है, और ऐसा लग रहा था कि ये बिल्ली की आवाज नहीं हो सकती. He resisted the curiosity to look out, lest he should behold a sight which would stop his heart. Behold means see. Mahendra curious था, वो खिड़की से बाहर झांकना चाहता था और देखना चाहता था कि बाहर क्या है, लेकिन उसने अपने आप को रोका क्योंकि वो नहीं चाहता था कि वो भूत को देखे और उसका दिल रुक जाए और वो मर जाए. But the wailing became louder and less feline. Wailing means again the crying sound. Feline means relating to cats or other members of the cat family. Feline word का मतलब है जो related to cats होता है. लेकिन वो जो रोने की आवाज है वो और भी ज्यादा बढ़ती गई और ऐसे लग रहा था कि वो बिल्ली की आवाज नहीं है. He could not resist the temptation anymore. Lowering himself to the level of the windowsill, he looked out at the white sheet of moonlight outside. There, not too far away, was a dark, cloudy form, clutching a bundle. Mahendra broke into a cold sweat and fell back on the pillow, panting. Panting means breathing heavily. Ab Mahendra ekdam se neeche jhuk gaya aur usne apna chehra upar uthaya khidki ki हाइट तक, और उसने बाहर क्या देखा? मून लाइट थी, चांदनी रात थी, पूर्णमासी थी, और सामने एक भूतनी थी. उसने हाथ में एक बंडल पकड़ा हुआ था, जैसे कि ईश्वरन ने कहा था कि वो अपनी गोद में एक अनबॉर्न बेबी पकड़ती है. जैसे ही महेंद्र ने ये देखा वो तो डर गया, उसे ठंडा पसीना आ गया, विच मीन्स ही वॉज फुल ऑफ फियर, और वो अपने बेड पर जाकर जोर से गिर गया और वो बहुत हांफ रहा था. As he gradually recovered from the ghastly experience, he began to reason with himself and finally concluded that it must have been some sort of auto suggestion. Ghastly means causing horror and fear, and auto suggestion means subconscious adoption of an idea which one has originated oneself. Some trick that his subconscious had played on him. धीरे धीरे थोड़ी देर के बाद महेंद्र नॉर्मल हो गया. वो अपने डर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था और उसने ये सोचा कि हो सकता है, जैसे कि हमने भूतों के बारे में बात की है और वो भूतों से डर रहा था और वही सोच रहा था, तो हो सकता है कि उसके ही दिमाग ने उसे वो भूत की फॉर्म दिखाई हो और सच में ऐसा ना हो. ऐसा सोच के महेंद्र अपने आप को तसल्ली देने की कोशिश कर रहा था और वो ये सोचना चाह रहा था कि सच में कोई भूत नहीं है, ये उसके मन घड़त विचार है और उसके मन ही ने उसे ये इमेज दिखाई है. By the time he had got up in the morning, had a bath and come out to have his breakfast, the horror of the previous night had faded from his memory. Iswaran greeted him at the door with his lunch packet and his bag. अब जब सुबह नहा धो के नाश्ता करने के लिए महेंद्र बाहर आया तो वो पिछली रात का जो हॉरर एक्सपीरियंस था उसे भूल चुका था. ईश्वरन ने भी उसको उसका लंच पैकेट और उसका बैग दिया और स्माइल कर रहा था. जस्ट एज महेंद्र वॉज स्टेपिंग आउट, ईश्वरन ग्रिंड एंड सेड, सर रिमेम्बर द अदर डे व्हेन आई वॉज टेलिंग यू अबाउट द फीमेल घोस्ट विद द फीटस इन इट्स आर्म्स? यू वर सो एंग्री विद मी फॉर इमेजिनिंग थिंग्स.
Well, you saw her yourself last night. I came running, hearing the sound of moaning that was coming from your room. Grinned means smiled broadly. अब जैसे ही महेंद्र जा रहा था, ईश्वरन ने उसे कहा कि सर, याद है उस दिन आपने मुझे कितना डांटा था जब मैंने आपको बताया था कि मैंने एक भूतनी देखी है जिसके हाथ में एक बेबी होता है। लेकिन कल रात आपने खुद से वो भूतनी देखी ना, मुझे आपके कमरे से रोने की आवाजें आ रही थी। तो एक बार फिर से ईश्वरन ने महेंद्र को ये बात याद दिला दी और उसने उसे कन्फर्म कर दिया कि सच में ये भूतनी थी, आपके दिल ने, आपके दिमाग ने आपको वो इमेज नहीं दिखाई थी। एक्चुअली देयर वॉज दिस घोस्ट। एंड एक बार फिर से महेंद्र डर जाता है। अ चिल वेंट डाउन महेंद्रस स्पाइन। चिल वेंट डाउन महेंद्रस स्पाइन का क्या मतलब है? वो फिर से एक बार डर गया। जब आप डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, तो आप ये एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं, अ चिल वेंट डाउन माई स्पाइन। ही डिड नॉट वेट फॉर ईश्वरन टू कंप्लीट हिज सेंटेंस। He hurried away to his office and handed in his papers, resolving to leave the haunted place the very next day. Resolving means deciding. Haunted place means a place which is visited by ghosts. तो महेंद्र ने ईश्वरन की बात भी नहीं सुनी, वो फटाफट अपने दफ्तर गया और उसने अपना रेजिग्नेशन दे दिया और उसने सोचा कि मैं तो ऐसी जगह पर नहीं रहूंगा जहां पर भूत रहते हैं। तो ईश्वरन ने उसे ये श्योर कर दिया था कि यहाँ पर भूत है और इसलिए महेंद्र ने ये डिसाइड किया कि वो इस फैक्ट्री एरिया में नहीं रहेगा जहां पर भूत आते हैं। सो विद दिस वी कम टू एन एंड ऑफ दिस लेसन। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड फॉर मोर वीडियोज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल इंग्लिश अकेडमी।